हेलो व्यूवर्स, वेलकम टू माय चैनल बच्चों की दुनिया। जैसे जैसे मौसम चेंज होता है सभी के घर में थोड़ी थोड़ी खांसी की आवाज़ सुनाई देने लगती है और इसमें सबसे ज़्यादा नवजात शिशु और छोटे बच्चों को परेशानी होती है क्योंकि उनकी इम्यूनिटी बहुत वीक होती है और उनको इन्फेक्शंस जल्दी पकड़ लेते हैं। ऐसे में सर्दी खांसी के लिए बार बार बाहर की दवाई देने से उनका स्वास्थ्य बिगड़ सकता है। इसके बजाय घर की कुछ सिंपल सी रेमेडीज़ का इस्तेमाल करके आप बच्चों की खांसी और ज़ुकाम को बहुत ही आराम से ख़त्म कर सकते हैं। तो आज मैं आपसे ऐसी ही एक रेमेडी शेयर कर रही हूँ जो कि बहुत माइल्ड है, पूरी तरह से आयुर्वेदिक है, इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है और आप इसको 3 से 4 महीने के बच्चे से लेकर के 6-7 साल तक के बच्चे को आराम से दे सकते हैं। इससे बच्चों की सूखी खांसी, गले में इन्फेक्शन, बलगम वाली खांसी, काली खांसी की प्रॉब्लम में भी आराम आ जाएगा। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस रेमेडी को तैयार करने के लिए सबसे पहले हम एक पैन लेंगे और उसमें हम डालेंगे लगभग 2 से 3 बड़े चम्मच शहद। शहद किसी अच्छी ब्रांडेड कंपनी का आप ले सकते हैं। तो ये मैं आपको थोड़ी क्वांटिटी में दवा बनाकर बता रही हूँ, आप चाहें तो इससे डबल क्वांटिटी में बना करके इसको स्टोर कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको एक बर्तन में शहद लेना है और इसको बिल्कुल धीमी आंच पर आपने गर्म करना है। लगभग 30 सेकंड से लेकर के 1 मिनट तक आपको इसे गर्म करना है और वो भी बिल्कुल धीमी आंच पर, बिल्कुल लो फ्लेम पर। शहद में एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो कि इम्यून सिस्टम को मजबूत करते हैं। शहद का बहुत से तरीकों से आप खांसी जुकाम को ठीक करने में उपयोग कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे ऐसे गुण होते हैं जो कि स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छे होते हैं और सबसे अच्छी बात है यह पूरी तरह से नेचुरल होती है, आयुर्वेदिक होती है और कोई भी इसके साइड इफ़ेक्ट नहीं होते। यह आपको ज़ुकाम, खांसी और फ्लू सब में असरदार होती है। इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ तो होती ही हैं, साथ ही इसका बहुत ही सूदिंग इफेक्ट होता है। बच्चे के गले पर ये बहुत ही सॉफ्टली रिएक्ट करते हैं और सबसे ज़्यादा सेफ होती है। और दूसरी बात जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है जो कि बच्चों को पीने में प्रॉब्लम भी नहीं होती। तो आपको क्या करना है, शहद को लगभग 1 मिनट तक आपको गर्म करना है और गर्म करने के बाद आपको इसमें 1/4 चम्मच काला नमक डालना है। काला नमक सर्दी, खांसी और कफ में बहुत असरदार होता है। ये छाती में जमे कफ और बलगम को खत्म करता है। तो काला नमक डालने से शहद के जो गुण होते हैं उसका जो इफेक्ट होता है वो कई गुना बढ़ जाता है। जैसे ही आप इसमें काला नमक डाल करके अच्छे से मिलाएंगे तो शहद थोड़ा सा फट जाएगा। बस आपको गैस को बंद कर देना है और इसको उतार लेना है। अब हम इसमें 3 से 4 चम्मच पानी मिलाएंगे। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए कि जितनी क्वांटिटी आपने शहद की ली है उससे डबल क्वांटिटी में आपको पानी मिलाना है। पानी को अच्छे से पहले बॉईल कर लीजिए और उसके बाद उसको ठंडा कर लीजिए और उसके बाद ही इसको इसमें मिलाइए, जैसे कि डिजिटल वाटर होता है। तो यहाँ पर मैंने 2 चम्मच शहद लिया था तो मैं यहाँ पर 4 चम्मच इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। अगर आप 4 चम्मच शहद ले रहे हैं तो उसका डबल यानी कि 8 चम्मच पानी इसमें मिला लीजिए। अब इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और इस तरह से हमारा ये एक खांसी का सिरप तैयार हो जाएगा। ये सिरप आप बच्चों को दिन में 2 से 3 बार पिला सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ कितनी क्वांटिटी आपको इसे बच्चों की देनी है। तो सबसे पहली बात है कि 4 महीने से कम उम्र के बच्चे को आपको इसे नहीं देना है। अगर बच्चा 4 महीने का है, 4 से 6 महीने का है, तो आप उसे दिन में 3 बार ये दवा 5-5 ml करके पिला सकते हैं। और अगर बच्चा 6 महीने से ज़्यादा का है, 6 महीने से लेकर के 5 से 6 साल तक के बच्चे को आप 10-10 ml ये दवा दिन में 3 बार पिला सकते हैं। इस दवा का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बहुत ही माइल्ड है और इससे शर्तिया बच्चों की खांसी, कफ, ज़ुकाम और यहाँ तक कि काली खांसी की प्रॉब्लम भी ख़त्म हो जाती है। इस दवा को आप बना करके 4 से 5 दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और 2 दिन के अंदर ही आप देखेंगे कि बच्चे की खांसी में काफ़ी सुधार हो जाएगा और 3 से 4 दिन में खांसी बिल्कुल खत्म हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, खांसी जुकाम में कोशिश करिए कि घरेलू नुस्खों को ही अपनाएं और बच्चे की एज के हिसाब से उसको क्वांटिटी दें। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।